ये हम लोग बलेनो का ब्रेक पैड चेंज कर रहे हैं, सामने वाला। ब्रेक पैड चेंज करने के लिए सबसे पहले इसका पिस्टन को दबाना पड़ता है। ये भी पिस्टन दबा रहे हैं। इस टाइप का छोटा सा कंटेनर लेके पाइप का कनेक्ट करके जितना भी ब्रेक ऑयल है पिस्टन दबा के इधर से निकाल लेते ताकि एयर ना बने। ये भी उसका पिस्टन खोल लिया हमने। अभी ये पुराना ब्रेक पैड रिमूव करेंगे। ये नया ब्रेक पैड लगा रहे हैं। इसको लगाने का टेक्निक ये है कि ये जो दो नोक है उसको दोनों नोक को ऐसे पत्ती में फंसाना होता है, फिर उसको पीछे की ओर धकेलते हुए सामने प्रेस करना रहता है। ये अभी कैलिपर को ग्रीसिंग कर रहे हैं ताकि इसका जो पिस्टन है अच्छे से ब्रेक लग सके। लुब्रिकेंट के लिए ग्रीस लगा रहे हैं उसके कैलिपर पिन पर। ये मारुति की तरफ से ओरिजिनल ग्रीस आता है, तेल लगा के। ये भी ग्रीस, ये ग्रीस जो है लिक्विड फॉर्म में नहीं बनता, ये ऐसी सॉलिड फॉर्म पे ही रहता है। ये पिस्टन को एक तरफ का कैलिपर पिन को घुसा करके इसको आगे की ओर खींचना पड़ता है, तभी अपने जगह पे आ जाएगा। ये आपका ब्रेक पैड चेंज हो गया है।